Hi guys, this is Abhimanyu, and in this video I'm going to share some tips for English language, right? Basically, we all are having some problem with our communication skills, and we are thinking that English is a very tough language, and this humse na ho pai, like this kind of statement from many of us when we are appearing for some interview and we are getting some interview call, or we are if we are getting chance to having meeting with the outsider or vendor, everyone start from English and we have a very hesitation when we are going to face anyone, right? So basically here is just some tips for you jo maine bhi 2-3 years pehle maine एक वीडियो देखी थी जिसके वजह से मेरे को बहुत हेल्प मिली. तो मैं वही वीडियो के कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ ज़्यादा उसमें कुछ मेजर नहीं है. और देखो, जिसको सीखना है, जिसको अगर आपको लर्न करना है, तो आप कोचिंग सेंटर वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं. बट अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है एंड यू वॉन्ट टू इम्प्रूव यूर कम्युनिकेशन स्किल्स, देन सम की पॉइंट्स दैट आई एम शेयरिंग विद यू राइट नाउ, सो दिस विल हेल्प यू, मैक्स हेल्प दे विल प्रोवाइड यू. ओके, so let's start. The first one is the everyone facing this problem which are not expert in English. So what they are happening, what they are doing, and what is happening with you and with that people. So I'm telling here you that the concern, right? So we all know English, but the problem is that we are thinking in Hindi. Hum Hindi mein sochte hain, right? अगर आपसे कोई बात करता है, लाइक इफ यू समवन से यू हेलो हाय हाउ आर यू आई एम गुड, एंड देन ही आस्क सो व्हाट्स योर प्लान फॉर टुडे एंड व्हाट यू आर गोइंग टू डू और व्हाट यू आर डूइंग एंड सम मेनी अदर पॉइंट्स, इफ समवन सेज टू यू, देन यू आर स्टार्ट कन्वर्टिंग यूअर करंट सिचुएशन, लाइक यू आर थिंकिंग यूर करंट सिचुएशन इन हिंदी. यू हैव ऑलरेडी आंसर इन हिंदी, बट what you are doing, you are start translating it to Hindi to English, right? This is the problem, and this take time, and you are not able to convert that language at the required speed, and you get stuck in that, and you thought I'm fail, I'm not able to speak in English, and my communication skills are very less, you can say, or it's nothing like that. So the problem, the first problem is that we think in Hindi, and then we start, हम उसके बाद उसको कन्वर्ट करना स्टार्ट करते हैं. सो इसी बीच में हम फंस जाते हैं, और वो जो टाइम गैप होता है वो हमारा लगा देता है, ठीक है? तो ये सब चीजें हैं. तो इसका जो सॉल्यूशन है वो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है. देखो, मैं नहीं कहता कि आप अगर इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग राइट नाउ इन इंग्लिश, देन यू नो इंग्लिश. ओके, दिस इट्स जस्ट लैंग्वेज विच हैव 26 वर्ड, एंड द कम्बिनेशन ऑफ दीज वर्ड मेक एन वर्ड, एंड वर्ड्स कम्बिनेशन ऑफ वर्ड मेक एन अ सेंटेंस, दैट्स इट, नथिंग एल्स, राइट? इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग दीज वर्ड एंड इफ यू अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग ऑफ माई सेंटेंस, देन यू नो दैट लैंग्वेज. ओके, so what is the problem that when you start speaking in English, then problem is that you are not able to convert your Hindi conversation into English conversation. So what, for this you have to implement one step, one tips, one the best thing ever if you can do for yourself, is that you have to start thinking in English when you get some time, when you are in bed, bistro. Okay, so when you are in bed, where you are in sitting, when you are drinking tea, whatever you are doing, if you are alone and if you are you have some time, you have some free time that you are not doing any physical work, so that time you have to think in English, whatever I'm telling you, whatever. And the second tips, the first one, thinking is like that, if you have to go in office early morning tomorrow, so you just start thinking of that, when I have to wake up, and when I have to start my day, and when I have to do this, when I have to take out, or when I have to start my bike, and all these things, when I have to prepare my lunch, whatever. So just start thinking about that. This is the number one tips.
आई एम टेलिंग यू. एंड सेकेंड इज इफ यू लाइक वंस यू स्टार्ट थिंकिंग देन यू हैव यू यू मस्ट स्टार्ट राइटिंग द प्रो द टेप्स. आई एम टॉकिंग अबाउट द टेप्स. ओके द सेकेंड थिंग इज यू हैव टू राइट वेन एवर यू हैव गेट सम टाइम जस्ट स्टार्ट राइटिंग. इट्स अ रैंडमली थिंग जस्ट स्टार्ट राइटिंग आई एम टूडेज व्लॉग व्लॉग यू कैन वट एवर यू से दिस थिंग. सो जस्ट स्टार्ट राइटिंग इन योर नोटबुक. दैट्स इट आई थिंक. मतलब जो भी आपके दिमाग में जस्ट राइट इन इंग्लिश बिकॉज इट्स हेल्प यू टू थिंक इन इंग्लिश एंड यू हैव टू लाइक यू योर थॉट्स विल गेट क्लियर एंड यू विल स्टार्ट इमेजिन थिंग इन इंग्लिश एंड यू विल स्टार्ट टू लर्न इंग्लिश राइट. दीज आर द बेसिक टू स्टेप्स. द फर्स्ट वन इज द मेजर वन विच फॉर दिस आई मेक दिस वीडियो. दिस इज द वन दैट्स ओनली यू नीड. Because you know that language, if you are able to read all the words and if you are able to understand all the words, then you have to just start thinking in English. That's it. That's the key for you. I'm telling you here. And third point is that when you get an opportunity to speak in English, right? When you get an opportunity to speak in English, then try hard. Try as much as you can. So simply you read some conversation and you just engage yourself with the people who is speaking English and if you are calling to customer care, then speak English because they are not going to judge you, but they are helping you to increase your confidence. You must be confident and you will get some you can wave off your hesitation. So these things will improve when you start doing this, because once you start thinking in English and once you start writing whatever in your mind, after that when you are going to call a customer care for any problem, so what is happening, you have to tell your problem. इस बात पे ध्यान देना. यू हैव टू टेल यूर प्रॉब्लम. मतलब आपको अपनी प्रॉब्लम उनको बतानी है ना. उसके लिए आपके अंदर थॉट आएगी, उसके अंदर आपके लिए आपको जो रिक्वायरमेंट है, जो प्रॉब्लम है, उसके रिगार्डिंग आपके वर्ड्स आएंगे राइट. अगर मेरे को बताना है कि माय फायरवॉल फर्स्ट पोर्ट इज नॉट वर्किंग, इट्स हैंगिंग सम टाइम, सो हिंदी में इसका क्या है कि मेरा एक पोर्ट नहीं चल रहा है, वो कभी कभी हैंग कर जाता है. तो ये सारे वर्ड्स आपको उस लैंग्वेज के अंदर लेके जाने हैं जो कि आपको हेल्प मिलेगी. कहाँ से? जब आप सोचना स्टार्ट करोगे, जब आप लिखना स्टार्ट करोगे, दिस विल हेल्प यू अ लॉट. और वंस यू आर इन हैबिट टू स्पीक विद कस्टमर केयर एंड ऑल अदर थिंग्स लाइक और अदर कम्युनिकेशन वट एवर यू, द सिंपल थिंग इज दैट वंस यू गेट एन कॉल फ्रॉम अ नॉन नंबर, यू मस्ट रिप्रेजेंट यूर सेल्फ इन इंग्लिश. सिंपल, the total simple thing which you have to follow. The fourth is that start monitor others communication. If someone writing email, if someone send you an email, if you are in a meeting, sometimes it happened that you have to join in a meeting which is other leaders in your organization and you get a chance to be involved in some meeting. So you have to monitor and you have to focus on the communication skills, on the people, how they are reacting, how they are telling. Some people are hesitated. I'm doing this thing. So some people are doing that, but some people are very fear what they have to ask and what they have to say. They are very fair on that and they are telling in a non-stop way, so not like that. They are just simply saying, right now I'm telling you that these things in very fair way. So this help you to improve your communication skill, to watch other people, how they are reacting, how they are telling, how they are if they did any mistake, how they are wave of them and how they are managing their mistake and how they are telling new thing, how they involve and how they start a new conversation. That's that you have to learn from other people. This is the fourth tip.
दैट यू हैव टू लर्न फ्रॉम अदर पीपल हाउ दे आर राइटिंग ईमेल्स, हाउ दे आर राइटिंग एनी कन्वर्सेशन. सो दीज आर द मेजर थिंग्स दैट यू हैव टू लर्न. द फाइव पॉइंट इज दैट दिस इज द आफ्टर दीज थिंग्स यू हैव टू इन्वॉल्व. वंस यू स्टार्ट लाइक यू वंस यू स्टार्ट कम्युनिकेशन ऑन अ फर्स्ट लेवल और सेकेंड लेवल, देन यू हैव टू इन्वॉल्व न्यू वर्ड्स इन योअर वोकैबुलरी, इन योअर थॉट, इन योअर ईमेल्स, इन योअर कन्वर्सेशन. यू हैव टू इन्वॉल्व न्यू वर्ड्स दैट इट विल इम्प्रेस यू टू अदर पर्सन इफ दे आर कम्युनिकेशन विद यू ओवर द ईमेल, ओवर द कॉल, वट एवर द वे दे आर टॉकिंग टू यू. दे मस्ट नो दैट यू हैव अमेजिंग स्किल्स इन दैट. So the fifth point is that you have to involve good words. Okay. So these are the five points which I told you, which are really help you. If they do not help you, you can ask me. You can reach me. I will give you that money for the classes if they don't help you. Okay. Okay. So after this point, I'm telling you something like that. What are the basic things you can do when you need to write email or you have to do some communication. So I'm sharing some tips with you. Okay. The first one is, once you're writing an email, just try to compare, write everything, whatever in your mind, what is the exact requirement. So type everything, then you can go to online and then also use Google Translate. Just paste your text and you will get Hindi conversation, translate as well. Hindi mein uska translator aapko mil jayega. To aap usko dekh sakte hain ki aapne kitna acha likha hai. To wahan se aapko thodi si help mil sakti hai. Phir uske baad aata hai Grammarly bhi aata hai. Log Grammarly use karte hain. Aur ek aur uske alawa hai Ginger. Ginger. G for गोवा, आई फॉर इंडिया, एन फॉर नोएडा, जी फॉर गोवा, ई फॉर एलिफेंट, आर फॉर रेल. ठीक है, तो जिंजर एक साइट है, वो भी आपको हेल्प करती है. वो भी उसमें आप टेक्स्ट डालोगे, वो आपको थोड़ा ग्रामर चेक करके दे देगी. ठीक है, तो वो भी आप यूज कर सकते हो. और थोड़ा सा कन्वर्सेशन, जैसे आप गूगल में सर्च कर सकते हो कि शॉप कीपर कन्वर्सेशन, ऐसे इस तरीके की थोड़ा कन्वर्सेशन, आप रैंडम फ्रेंड कन्वर्सेशन, रैंडम पीपल कन्वर्सेशन. सो ये सब चीज़ें आप थोड़ा सा देख सकते हो, आपको थोड़ा सा आइडिया मिलेगा कि आपको कौन सी वर्ब और कौन सा टेंस आपको यूज़ करना है. तो थोड़ा सा उस तरीके से भी आपको आइडिया मिलेगा कि आपको क्या यूज़ करना है. राइट, आपको जैसे फॉर्म्स जो रहती हैं वो थोड़ा सा आपको देखनी चाहिए. राइट, आपको जो हम छोटे छोटे रहते थे तो पढ़ाते थे वर्ब्स वगैरह, ये सब आपको थोड़ा देखना पड़ेगा कि उसकी कौन सी फॉर्म होती है, कौन सा वर्ब होता है. तो थोड़ा सा वो चीज़ें आपको थोड़ा सा बेसिक से आपको स्टार्ट करना चाहिए, ये सब चीज़ें इन्वॉल्व करनी चाहिए. थोड़ा सा आपको बहुत ज़्यादा उसका बेनिफिट मिलेगा, ये मेरा गारंटी है, ये मैं गारंटी देता हूँ. बिकॉज हमें जो टीचिंग हुई है हमारी, हमें कभी किसी ने सिखाया नहीं कि बेटे आपने ये वर्ड ऐसे नहीं बोलना है. मेरे साथ प्रॉब्लम है, मेरे साथ तो प्रॉब्लम है भाई, मैं काम कर रहा हूँ उस पर, बट अभी तो बहुत कम है. लेकिन पहले तो बहुत ज़्यादा थी, व्हेन आई जस्ट केम टू नोएडा, सो उस टाइम तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी. बट अभी थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो रहा है, तो इट्स इम्प्रूविंग. आपने वीडियो में देखा भी होगा, आई एम नॉट सेइंग आई एम एक्सपर्ट, आई एम नॉट सेइंग दैट मैं एक्सपर्ट हूँ भाई, मैं सब कुछ भाई नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. सो बस चीज़ें जो हैं कवर अप करोगे तो यू विल फील गुड एंड यू स्टार्ट डूइंग दिस, यू विल बी कॉन्फिडेंट अबाउट यूर सेल्फ रिलेटेड टू द कम्युनिकेशन स्किल. राइट, तो आप ये सब चीज़ें इंप्लीमेंट कीजिए. तो थोड़ा सा ये सब चीज़ें आप करेंगे तो आपको काफ़ी आइडियाज़ मिलेंगे और आपको काफ़ी जो है हेल्प मिलेगी अपनी कम्युनिकेशन जो है सुधारने में, ये मेरी गारंटी है. ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको थोड़ा वीडियो जो है पसंद आया होगा. और भाई अगर पसंद आए तो लाइक बटन जरूर कर देना, और अगर आप न्यू हैं तो भाई आप मेरी सब्सक्राइब कीजिए, और मेरे यहाँ से इस वीडियो से सीधा आप मेरी प्लेलिस्ट पे जाइए. और प्लेलिस्ट में मैंने रियल नेटवर्क और रियल एनवायरनमेंट और भाई MCA से मेरा चल रहा है. अभी मैं थोड़ा बिजी हूँ, मतलब मैं थोड़ा आउटसाइड हूँ, बट व्हेन आई जस्ट कम बैक मैं स्टार्ट कर दूंगा. और आई मीन 43 वीडियो, आई थिंक 43 to 45 ऑलरेडी अपलोडेड है. CCNA में 53 मेरी वीडियो अपलोडेड है, जो कि मेरा पूरा प्लान है. कुछ वीडियो बनी हुई है, मैं जल्दी शेयर करूँगा एक साथ पूरा, थोड़ा प्लान करके करूँगा. काफ़ी चीज़ें मैं कर रहा हूँ. फिर उसके बाद आप देखोगे मैंने और भी दो तीन प्लेलिस्ट बनी हुई है मेरी, तो वो भी आप देखिए. नेटवर्क मॉनिटरिंग में भी मैंने अच्छी वीडियो मैंने बनाई हुई है, आप जाके देखिए तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी.
और थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई रियली होप कि आप ये चीज़ इम्प्लीमेंट करोगे और आप जो है इम्प्रूव होगे, और मुझे भी जरूर बताएंगे कि आप तो मेरे से कनेक्टेड होएंगे जाएंगे, तो अपन आप कभी मुझे बता सकते हो, और इंस्टाग्राम पे भाई को अपना फॉलो कर लो और आप मुझे मैसेज कर सकते हो। अगर आपको कुछ पर्सनल टिप्स चाहिए तो यू कैन मैसेज मी, नॉट एन इशू। सो थैंक यू सो मच गाइस, फॉर द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय बाय।